जदि आपण को श्वास आस्थमा एवं अन्य कौन प्रकार एमती कफजनित प्रोब्लेम अच्छी मु महिला मान विषय कहूँ जदि एमती किसी प्रोब्लेम अच्छी तेबे आपण केबे मध्य निजर पादर आंगुठी रे जोड़ा को आम कहते बिछुआ बोली कहते जो गोड़ मुदी आपण रूपार धारण करेंगे नाही। रूपार गोड़ मुदी धारण करने द्वारा आपणकर चंद्र अशुद्धि हुंदी एवं आपण को कफजनित प्रोब्लेम डेभलप होता है।